أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الدعوة نور وضاء تجد ظلمات الحيرات منهج خير الناس جميعا لا يبلى عبر الأزمات فالحكمة تكسو دعوتنا والرحمة فيها لا إله إلا الله لا إله إلا جب قوم کو یوں اندھا کیا جائے جب قوم کو یوں شخصیات کے پیچھے لگا دیا جائے پھر انہیں جو مرضی جھوٹ سنا دو کسی نے کہا حضرت یہ بات عقل میں نہیں آتی کہا اس سے بڑی سناؤں کہاں کہ مولا علی جب گھوڑے پہ چڑھتے تھے ایک پاؤں رکاب میں ڈالتے تھے دوسرا پاؤں ڈالنے سے پہلے الحمد شریف سے لے کے ون ناس تک پورا قرآن بھی پڑھ لیا جاتے تھے تجھے سارے گاؤں والے سارے جگ والے سارے جہان والے پیر کہتے ہیں لیکن میں تیرا خاص مرید ہوں میرا عقیدہ سن میں تجھے پیر نہیں کہتا میں تجھے رب کہتا ہوں میں کہتا ہوں اللہ کی قسم جو اللہ کے عاجز بندے کو اللہ نے جب والد صاحب رحمت اللہ علیہ کو توحید کا نور عطا فرمایا پورا گاؤں خاندان اسی گاؤں میں بساوا سارے کے سارے دشمن ہو گئے رشتے ناطے ٹوٹ گئے منگنیے ٹوٹ گئے یہ چینل کے ذریعے بیٹھا ہوا کفر پھیلاتے ہوئے کہتا ہے کہ یہ قرآن پاک کی آیت ہے جا کے دیکھ لو کہ مومنوں کا دل اللہ کا عرش ہے حالانکہ یہ عقیدہ قرآن میں نہیں ہے شیعوں کے باطل گمراہ عقیدوں میں موجود ہے یہ کوٹا کس نے کیا نوری بوری والے کو اللہ نے سچے رب نے ہم کہتے ہیں اس کو رب کہنے والوں اور کسی کا کام نہ کرواؤ اس سے کو اپنی کانڈ سیدھی کرنا ہے یہ مرید اللہ کے بندے بننا پسند نہیں کرتے مردوں کے بندے بنتے ہیں اور مردہ بھی وہ جو اپنا استنجا نہ کر سکا جو غسل اور کفن نہ کر سکا جس کو لوگوں نے ننگا کر کے نہلایا یہ وہ دین ہے جس کے بارے میں اللہ کہتا ہے ذالک الدین القیم یہ مضبوط سیدھا وہ دین ہے جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں دیا وَإِذْ قَالَ لُقْمَانُ لِابْنِهِ وَهُوَ يَعِظُهُ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ يَا بُنَيَّ لَا تُشْرِكْ بِاللَّهِ إِنَّ الشِّرْكَ لَظُلْمٌ عَظِيمٌ اور اس وقت کو یاد کرو جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ بیٹا اللہ کے ساتھ شرک نہ کرنا شرک تو بڑا بھاری ظلم ہے السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ان الحمد للہ نحمده ونصلی علی رسوله الكریم اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد توحید کا معنی یہ ہے کہ اللہ مالک کو ایک اور اس کا کوئی شریک نہیں اس یقین کو اپنے دل میں بٹھایا جائے اس پر ایمان لایا جائے اس کا زبان سے اقرار کیا جائے اور یہ یقین رکھا جائے کہ ایک ہونا میرے اللہ کی صفت ہے جس میں اس کا کوئی ساتھی نہیں ہے کوئی ساجی نہیں ہے کوئی پارٹنر نہیں ہے وہ تنہا ہے یکتا ہے اکیلا ہے اپنی ذات میں بھی اکیلا ہے اپنی صفات میں بھی تنہا ہے اسی طرح اپنی عبادت کے اندر بھی یکتا ہے اللہ کی عبادت میں بھی اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے عقیدہ توحید وہ بنیادی مسئلہ ہے جس کو لے کر تمام انبیاء اپنی امتوں کی طرف تشریف لائے اور ہر نبی نے اپنی قوم کو ابتدائی دعوت بنیادی دعوت پہلا پیغام یہی دیا قرآن حکیم میں مالک بیان فرماتا ہے وَمَا أَرْسَلْنَا مِن قَبْلِكَ مِن رَسُولٍ إِلَّا نُوحِي إِلَيْهِ أَنَّهُ لَا إِلَٰهَ إِلَّا أَنَا اے پیارے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام
हमने आप पर और आपसे पहले जितने रसूल गुजरे हैं सब पर यही वही की, सबको यही पैगाम दिया। मालिक ऐलान फरमा रहा है उस पैगाम का जो हमारे नबी की तरफ भी आया सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और प्यारे हबीब अलैहि सलातु वसलाम से पहले हर नबी की तरफ आया। हर रसूल को ये समझाया गया कि कौम को बता दीजिए एक अल्लाह इलाह बरहक है, तुम सब पे लाजिम है कि इबादत सिर्फ उस एक अल्लाह की करो, तनहा उस एक अल्लाह की पूजा करो, उस अल्लाह की इबादत में किसी और को पार्टनर ना बनाओ, शरीक ना बनाओ, साझी ना बनाओ, साथी ना बनाओ। मालिक फरमाता है वलकद बअसना फी कुल्ली उम्मतिर रसूला, हमने हर उम्मत में रसूल भेजे, हर रसूल ने आकर अपनी कौम को यही पैगाम दिया, अपनी कौम के सामने यही आवाज रखी अन अबुदुल्लाह, इबादत हक है खालिस अल्लाह का, इबादत अल्लाह की करो और अल्लाह की इबादत के मुकाबल मौला मालिक के सामने और जो लोगों को पूजने के लिए तागूत के तौर पे घर लिया गया है, बना लिया गया है, उन सब का इनकार करो। तन्हा इबादत काम ना देगी जब तक तवागीत का इनकार ना हो, अल्लाह के अलावा पूजे जाने वाले इलाहों की नफी ना हो, उस वक़्त तक अल्लाह मालिक की इबादत करने वाले भी ईमान के जायके को नहीं चख सकते जब तक ये ना कहे ला इलाहा इल्लल्लाह। पहले इनकार है, पहले नफी है, पहले तमाम तवागीत से बरात का ऐलान है, फिर एक अल्लाह की इबादत का इकरार है। इसी तौहीद की खातिर अंबिया पर तकलीफों के पहाड़ टूटे, प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर मसाइब आए, मुसीबतें आई, आपने उन तमाम मसाइब को और आपके मानने वाले अस्हाब ने उन तमाम मसाइब को कबूल किया, लेकिन तौहीद का पैगाम वो लोगों तक पहुंचाते रहे, मसाइब पे सबर करते रहे। अफसोस कि जहालत इतनी आम हो गई, इल्म जो शरई इल्म है जिससे अल्लाह की मारिफत नसीब होती है उसकी किल्लत हो गई, लोग उससे जाहिल हो गए और बेशुमार शिर्क के ऐसे रास्ते खुल गए जिसके अंदर उम्मत डूबती चली गई। आइए तौहीद का पैगाम जो हमें खालिक और मालिक ने दिया कलाम इलाही की आयात की रोशनी में सुनते हैं। मालिक फरमाता है इन्नल्लज़ीन हुम मिन खशयति रब्बिहिम मुशफिकून, वो लोग जो एक अल्लाह से डरते रहते हैं, वल्लज़ीन हुम बिआयाति रब्बिहिम युमिनून, वो अल्लाह की आयात पर पूरा यकीन रखते हैं, वल्लज़ीना हुम बिरब्बिहिम ला युशरिकून, और वो अपने रब के साथ किसी और को शरीक नहीं ठहराते। दुनिया में कामयाब होने वाले, आखरत में कामयाब होने वाले ये लोग हैं कौन, उनकी सिफात मालिक बयान फरमा रहा है, उनका फजल हमें सुना रहा है। ये वो लोग हैं जो एक अल्लाह को मानते हैं, एक अल्लाह के रब होने पर, इलाह होने पर यकीन रखते हैं, फिर उसके साथ किसी को शरीक नहीं करते। वल्लज़ीना युतूना मा आतू वकुलूबुहुम वजिला, ये अल्लाह के लिए खर्च करते हैं अपने माल को, अपनी जान को, उस नेकी के बावजूद उनका दिल तड़प रहा होता है, उनका दिल रो रहा होता है, उनका दिल डर रहा होता है कि उन्होंने एक दिन लौटकर अल्लाह के पास पेश होना है। ये अहले तौहीद हैं, ये मुवाहिदीन की जमात है जो अल्लाह पर ईमान लाती है, अल्लाह के नाम पे अपने माल को खर्च करती है, अपनी जान को खर्च करती है, लेकिन दिल के अंदर खौफ बाकी रहता है कहीं ये हमारे अमल मरदूद ना हो जाए, अल्लाह हमारे इन अमलों को कबूल कर ले। खैरात वहुम लहा साबिकून, ये वो लोग हैं जिनकी सिफात मौला ने बयान की जो शिर्क करने वाले नहीं, जो अल्लाह के रास्ते पे खर्च करने वाले हैं, यही वो लोग हैं जो नेकियों में सबकत ले जाते हैं, यही वो लोग हैं जो अच्छाइयों की तरफ बढ़ते हैं। अल्लाह की कसम जिस बंदे के अकीदे में तौहीद नहीं है, मालिक की मारिफत नहीं है, मौला की पहचान नहीं है, उसकी कोई नेकी क़यामत के दिन एक जर्रे का वजन भी नहीं रखती। तमाम नेकियों का वजन कब होगा, ये नामे आमाल भारी कब होंगे, जब इसके अंदर बुनियादी बात यह होगी कि ईमान लाने के बाद, ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ने के बाद, फिर ये अल्लाह के साथ किसी को शरीक नहीं बनाता। दूसरी आयत में गौर कीजिए, मालिक फरमाता है वल्लज़ीन अजतनबु तागूत अन यअबुदूहा व अनाबु इलल्लाह लहुमुल बुशरा फबशिर इबाद, वो लोग जो तवागीत से इज्तनाब करते हैं, जो तागूत से सरकशी करते हैं,
जो अपनी गर्दनों को उठा लेते हैं, जो ऐलान करते हैं जो अल्लाह के मुकाबले में तवागीत बनाए गए हैं, हमारी गर्दन कट सकती है, गैर अल्लाह के सामने झुक नहीं सकती, उसकी इबादत से इनकार करते हैं, अल्लाह की तरफ रुजू करते हैं, अल्लाह की तरफ झुकते हैं, अल्लाह की तरफ अपने आप को लौटाते हैं, रुकू और सजदे हो, तवाफ और नियाज हो, नजर या कुर्बानी हो, उम्मीद या भरोसे हो, एक एक मसले में वो अल्लाह की इबादत की तरफ आते हैं। लहुमुल बुशरा, ये वो खुश नसीब है जिनके लिए इस दुनिया में खुशखबरी है, ये वो खुश नसीब है जिनके लिए क़यामत के दिन खुशखबरी है। फबशर इबाद, अपने मवाहिद बंदों के लिए मालिक की तरफ से ऐलान हो रहा है, ऐ नबी ऐसे ही लोगों को खुशखबरी सुना दीजिए। क़यामत के दिन आने वाला आएगा, गुनाहों के अंबार होंगे, जहां तक निगाह दौड़ेगी उसके गुनाहों के रजिस्टर फैले हुए होंगे, उसको मैदान में रखा जाएगा। ये बंदा कहेगा मालिक आज तो मैं मारा गया, जवाब मिलेगा तेरी एक नेकी हमारे पास है, तेरे साथ कोई जुल्म और ज्यादती नहीं होगी, वो एक नेकी, एक कागज जिस पे ला इलाहा इल्लल्लाह लिखा हुआ होगा, जिस पे इसके अकीदा तौहीद का ऐलान लिखा हुआ होगा, उसको एक पल्ले में रखा जाएगा, सारे गुनाह हल्के हो जाएंगे, ये ईमान का नारा भारी हो जाएगा, ये गुनाहगार मुवाहिद अल्लाह की रहमत से सारे गुनाहों को माफ करवा के अल्लाह की जन्नत में दाखिल होगा। ये हदीस तो मौजूद है कि अकीदा तौहीद की वजह से, अकीदा तौहीद की वजह से जिंदगी भर के गुनाह माफ करवा के एक मवाहिद अल्लाह की जन्नत में जाएगा, लेकिन ऐसी कोई रिवायत हमने ना सुनी, ना अपने उलमा और मशाइक से सुनी, ना कहीं पे पढ़ी कि सारी नेकियों के अंबार अल्लाह के यहाँ कबूल हो जाए और उस गुनाहों के अंदर शिर्क का गुनाह भी मौजूद हो, या अली मदद के नारे भी मौजूद हो, या रसूल अल्लाह मदद की सदाएं भी मौजूद हो, अस्सलातु वस्सलामु अलैका या नूरम मिन नूरिल्लाह के आवाजें भी मौजूद हो, लेकिन उसकी नेकियों की वजह से, उसके हज की वजह से, उसके जिहाद की वजह से, उसके कितान की वजह से, उसके मार्कों की वजह से, उसके माल के खर्च की वजह से उसका ये गुनाह छुपा दिया जाए और नेकियों की वजह से वो जन्नत में चला जाए, अल्लाह की कसम दुनिया भर की नेकिये हो लेकिन अगर शिर्क का जर्रा मौजूद है, अल्लाह के यहाँ सारी नेकिये रेत बनाकर उड़ा दी जाएंगी और उसको मैदान में तोला नहीं जाएगा। वो मौला है, वो मालिक है, वो रहमान और रहीम है, उसके लिए आला मिसाल आप भाइयों का जहन खोलने के लिए, मसले को दिल की वादी में उतारने के लिए मैं सवाल करता हूं, कोई गैरतमंद इंसान अपनी बीवी की इज्जत में किसी और की शराकत बर्दाश्त करता है? कोई कहे कि बड़ी महंगाई है, खर्चे बहुत ज्यादा हो गए हैं, रल मिल के इक्यों कुड़ी नाल ब्याह कर लेने, दो भाई हैं, कोई गल नहीं, एक टाइम तेरा एक टाइम मेरा, होगा कभी ऐसा? मैं कवारा ही चंगा भाई, मैं किसी होर दे नाल शराकत नहीं पा सकता। हर चीज़ में शराकत हो सकती है, गाड़ी में, मकान में, प्लाट में, दुकान में, हर चीज़ में हो सकती है, बेगम में शराकत गैरतमंद करेगा बर्दाश्त? आपने बेगम को पैदा किया है, आप उसके रासिक को मालिक को खालिक हैं, तीन तोले हक महर के बदले, सोने के बदले घर लेके आए हो, लेकिन आपकी गैरत इतनी है कि अपने बिस्तर में किसी की शराकत बर्दाश्त नहीं करते, जिसने पानी के एक कतरे से ए इंसान तुझे पैदा किया, वो अपनी इबादत में किसी और की शराकत उससे कबूल करेगा? अल्लाह के लिए ये मसला छोटा नहीं है, ये मसला मामूली नहीं है, इस मसले पर गौर कीजिए, अपने अकीदों की इस्लाह कीजिए, अमलों से पहले, हज करने से पहले रुक जाइए, रोजे रखने से पहले रुक जाइए, नमाज पढ़ने से पहले रुक जाइए, तवाफ करने से पहले रुक जाइए, यतीम की कफालत करने से पहले रुक जाइए, बेवा के सर पे हाथ रखने साया बनने से पहले रुक जाइए, पहले ये देखिए आपने अल्लाह को पहचाना है या नहीं, आपका अकीदा तौहीद कैसा है, अल्लाह की मारिफत कैसी है, कहीं शिर्क का जुर्म तो साथ नहीं है? अगर शिर्क का जुर्म साथ हुआ, अल्लाह की कसम सारी नेकियां बर्बाद हो जाएंगी, अल्लाह के हाँ कबूल ना होगी। अहले ईमान कौन है? الذين يستمعون القول, जिन तक हदीस रसूल पहुंचे, जिन तक कुरान हकीम का हुक्म पहुंचे, जो लोगों से सुनते हैं लेकिन कुरान और हदीस की बातों को सुनकर फिर उस पर डट जाते हैं।
ہیں، اس کو قبول کرتے ہیں، اس پہ عمل کرتے ہیں، یہ اہل ایمان کی جماعت ہے، یہ اہل توحید کی جماعت ہے، جو لوگوں سے سوال کرتے ہوئے ایک ہی بات پوچھتی ہے، حضرت جی یہ مسئلہ قرآن حکیم کی کون سی آیت میں ہے؟ اہل توحید، اہل الحدیث، اہل السنہ والجماعت کا منحج سیکھیے، پوچھئے جس سے مرضی، سنیے جس کو مرضی، شرط ہو کہ وہ اہل ایمان میں سے ہو، وہ اہل توحید میں سے ہو، اہل شرک اور اہل بدعات کی مجالس میں بیٹھ کے ان کے سامنے علم حاصل نہیں کیا جا سکتا، کیوں؟ یہ شرک کے دعات ہیں، یہ بدعات کے دعات ہیں، جو اللہ کے ساتھ مخلص نہیں ہے وہ آپ تک صحیح بات پہنچائے گا؟ جس نے اپنے اللہ کو نہیں پہچانا وہ آپ تک حق کی بات پہنچائے گا؟ لیکن اگر کسی سے سنیں، اس کو روک کر پوچھیں کہ بتائیے یہ کہاں لکھا ہے، یہ کس کتاب میں ہے، یہ قرآن حکیم کی کون سی آیت کا ترجمہ ہے، یہ پیارے حبیب کی کس حدیث کا ترجمہ ہے، آنکھیں بند کر کے پیچھے نہ چلیں۔ جیسے مولانا الیاس قادری صاحب اپنے مریدوں کو سمجھاتے ہوئے کہتے ہیں کہ ہم نے ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ کو پکڑ لیا ہے اور اپنے کانوں پہ ہاتھ رکھ لیا ہے، ہم بس اب کسی اور کو سننے کے لیے تیار نہیں ہیں، جو امام صاحب فرما دیں گے ہم وہی مان لیں گے، ہم کہتے ہیں یہ حق محمد الرسول اللہ کا ہے صلی اللہ علیہ وسلم۔ بیکار ایسی باتوں میں آپ نہیں آئے، اگر کان اپنے کان بند ہیں، اعلی حضرت کے خلاف کوئی بولتا ہے کان بند، امام اعظم ابو حنیفہ کے خلاف کوئی بولتا ہے ہمارے کان بند ہیں، ہم بیرے سننے کے لیے، اولیاء کرام کے بارے میں کوئی کچھ بولتا ہے ہمارے کان بیرے ہیں، ہاں بالکل ایسے پکے ٹنا ٹن ہو جاؤ۔ میرے پاس ایک بار کوئی آدمی نے بات کیا تھا کی تھی، وہ کوئی اب یہ مسئلہ گھیرا ہے دیت کا مسئلہ، کہ اس پر فلاں نے ایک شخص ہے اس نے مطلب وہ دعویٰ کیے مطلب وہ اپنے دلال دیے تھے کہ وہ دیت جو ہے وہ عورت کی آدھی نہیں پوری ہے، ایک گہرا مسئلہ ہے، لیکن ایک مسئلہ میں سمجھو کہ امام اعظم ابو حنیفہ سے اس نے اختلاف کیا تھا، اب بھی وہ کر ہی رہا ہوگا، اس نے رجوع کا تو اس کا پتہ نہیں ہے، تو اس نے ایک عقیدت مند نے مجھ سے کہا کہ میں آپ کو اس کی کیسٹ دوں گا، اس نے 400 دلیل دی ہے اس پہ، میں نے کہا امام ابو حنیفہ رحمت اللہ تعالی علیہ کا جو موقف ہے امام اعظم نے جو فرمایا اس کے رد میں 400 دلیلیں دی ہیں، بولا ہاں، تو میں نے یوں کیا، میں نے کہا میں امام ابو حنیفہ کا مقلد و حنفی ہوں، میں اپنے امام کے بارے میں کوئی دلیل سننے سے میرے کان بہرے ہیں، میں تمہاری کیسی نہیں سنتا، سنوں گا خبر کرے بس بس ہی آنے، اور مجھے کیا کرنا ہے، اور میں نے وہ بس ہک بوا پھڑتے مضبوطی دے نال پھڑ، یک در گیرو محکم گیر، ایک دروازہ پکڑ مضبوطی کے ساتھ پکڑ، تو ہم نے الحمدللہ ثم الحمدللہ ایک اللہ کے سچے ولی امام احمد رضا خان کا دامن پکڑ لیا ہے، اور یہی ہم کو جنت میں لے جائیں گے انشاءاللہ عزوجل، یہ بھی ٹھیک تو وہ بھی ٹھیک، ادھر بھی گئے ادھر بھی منہ مارا ادھر بھی ہاتھ مارا، نہیں نہیں ایک دروازہ پکڑ لیا، اب چاہے اب نقشبندی ہیں چاہے چشتی ہیں سہروردی ہیں قادری ہیں، دروازہ امام احمد رضا خان کا ایک پکڑ لیا ہے، اور یہ سب ہم انہی کے ہیں، انہی کے ذریعے انشاءاللہ آقا کے قدموں میں پہنچیں گے انشاءاللہ۔ جب قوم کو یوں اندھا کیا جائے، جب قوم کو یوں شخصیات کے پیچھے لگا دیا جائے، پھر انہیں جو مرضی جھوٹ سنا دو، وہ کہتے ہیں دو رکعت نماز نیرا جو حال امام دا ہوئی میرا اللہ اکبر۔ انہی قادری صاحب کا ایک کلپ میں نے اور دیکھا، کہتے ہیں اعلیٰ حضرت احمد رضا خان بریلوی صاحب کو کسی نے کہہ دیا حافظ صاحب کیا حال ہے، تو احمد رضا خان صاحب کو بڑا دکھ ہوا کہ میں حافظ تو ہوں نہیں اور یہ بےچارے مجھے حافظ سمجھتے ہیں، جیسے میں ایک چھوٹا سا طالب علم ہوں اور زبیر بھائی پتہ نہیں مجھے بےچارے کیا سمجھتے ہیں، میں تو دین کا ادنا سا خادم ہوں، یہ علماء ہیں اللہ ان کا سایہ ہمارے سر پہ دراز رکھے، میں تو عالم بھی نہیں ہوں طالب علم ہوں۔ احمد رضا کو بڑا دکھ ہوا، تو اس نے رمضان کا مہینہ شروع ہو گیا تھا، اب وہ مغرب سے عشاء کے درمیان، قادری صاحب کہتے ہیں اس میں افطاری بھی کرتے تھے روٹی بھی کھاتے تھے عشاء کی تیاری بھی کرتے تھے اور قرآن پاک کو ایک دفعہ دیکھ لیتے تھے اور مصلی پہ کھڑے ہو کے سنا دیا کرتے تھے، نیچے بیٹھے ہوئے نعرہ حیدری یا علی، کسی نے کہا حضرت یہ بات عقل میں نہیں آتی، کہا اس سے بڑی سناؤں، کہاں کہ مولا علی جب گھوڑے پہ چڑھتے تھے ایک پاؤں رکاب میں ڈالتے تھے دوسرا پاؤں ڈالنے سے پہلے الحمد شریف سے لے کے ون ناس تک پورا قرآن بھی پڑھ لیا کرتے تھے۔ اچھا وہ آپ
इमाम अहमद रजा खान रहमतुल्लाह ताला अलैह के बारे में कुछ फरमा रहे थे। जी नर्स कर रहा था कि ये बहुत बड़े आलिम, बहुत बड़े बुजुर्ग थे, हाफिजा बहुत कवि था। यानी कि आपने तो एक बार किसी ने हाफिज साहब कह दिया आपको, तो बस आपके दिल पे चोट लगी कि ये लोग मुझे हाफिज कहते हैं और मैं हाफिज नहीं हूं। ये बेचारे मतलब यानी खुशफहमी है इनकी, तो इसलिए आपने रमजान मुबारक में मगरिब की नमाज के बाद खाने से फारिग होकर तरावी से पहले पहले एक पारा गौर से देख लेते आप, और इस तरह वो आपको याद हो जाता, और एक महीने के कलील अरसे में आपने पूरा कुरान पाक याद कर लिया। मगरिब से ईशा के दरमियान की बात, खाना भी इसमें खाना है, नमाज की तैयारी भी करनी है और गौर से वो पारा भी देख लेना है। अक्ल नहीं मानती है भाई, हुजूर अक्ल नहीं मानती, माजरत के साथ बुरा मत मानिए, अक्ल मेरी भी नहीं मान रही बिल्कुल, आप मजा फरमाए। लेकिन मैं आपको बताऊँ कि ऐसी बातों करामत बोलते हैं, जो वली से सादिर हो ना, करामत करामत तो करामत वही होती है कि जो अक्ल उसको ना अक्ल में ना आए, यानी कि जो ऐसा नामुमकिन हो, अकलन नामुमकिन हो ऐसा करना। मैं आपको इससे बड़ी बात बताऊं, हजरत मौला मुश्किल कुशा अलीउल मुर्तजा करमल्लाहु तआला वजहुल करीम जब घोड़े पर सवार होने के लिए तशरीफ लाते हैं तो एक रिकाब में पांव, एक रिकाब में नहीं, एक पेडल में अपना पांव मुबारक रखते हैं, फिर वो दूसरे पेडल के लिए कितनी देर लगती है, स्कूटर पे आप चढ़ते हैं, वो घोड़ा था, स्कूटर नहीं थी, तो एक पेडल पर पांव रखा और दूसरे पेडल पर जब पांव रखते थे तो इसी कलील तरीन सेकंडों में पूरा कुरान पाक पढ़ लेते थे। ये मौला मुश्किल जी, मुश्किल जी करामत है आपकी, शेर खुदा जिन जी या अली सुभान अल्लाह, जिन्ना मर्दी झूठ मार लो तुहानू किसी ने डकना। कौम को जब ये अंधा कर दिया जाए कि ये हमारे पीरो मुर्शिद हैं, ये हमारे शेख हजरत हैं, ये हमारे इमाम हैं, ये आला हजरत हैं, ये जो कहेंगे सही कहेंगे, अल्लाह की कसम फिर कौम इसी तरह गुमराह होती है जिस तरह हमारी कौम हो रही है। ये शान शान मुस्तफा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे नबी से दलील का सवाल नहीं होता, उसके अलावा कायनात में जो बोलेगा उससे पूछा जाएगा कहां से बोला है, कुरान की कौन सी आयत का तर्जुमा है या मुस्तफा की कौन सी हदीस का तर्जुमा है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। जो अच्छी बातों को सुन के उनके पीछे लगते हैं, मालिक फरमाता है उलाइकल लजीना हदाहुमुल्लाह, ये वो लोग हैं जो हिदायत पा गए, वह उलाइका हुम उलुल अलबाब, यही अकलमंद है। कुरान और हदीस के दलाइल को सुनिए फिर उस पर अमल कीजिए, इंशाल्लाह हिदायत की राह पे भी चल गए और अकल वाले भी वही इंसान बन गए। आइए अहले तौहीद का जिक्र मालिक के कलाम से सुनते हैं, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुनल्लाह, वो लोग जिन्होंने ऐलान किया रब्बुनल्लाह, हमारा रब अल्लाह है। हमारा रब कौन है बोलिए, हमारा रब कौन है, हमारा रब अल्लाह है। हम अल्लाह के अलावा किसी और को रब मानते नहीं मानते, अल्लाह की कसम अहले तौहीद की गर्दनें कट सकती हैं उनकी जुबान से किसी और की रबूबियत का ऐलान। पीर नौशो पाक है पाकिस्तान का बहुत बड़ा मज़ार, वहाँ के कव्वाल का जिक्र आता है कि कव्वाल कव्वाली गा रहा है और कव्वाली में पीर नौशो पाक के मुरीद का जिक्र करता है, पीर साहब ने अपने मुरीद से कहा कि हर बंदा मुझसे जो मांगता है मैं दे देता हूँ, तूने आज तक कुछ मांगा नहीं, तू क्यों नहीं मांगता। तो मुरीद ने हाथ बांध कर कहा पीर मंदे तेनू जग सारा, पीर मंदे तेनू जग सारा, असा ते तेनू रब मनिया। हदीए नौशा कामल ने अपने सारे खुलफा नु फरमाया कि जिनू जिनू जो जो चाहिए सदका सखी शाह सुलेमान दा मंग लो, कि कर कोई मनु ये ना कि साजा नौशो सानू कुछ नहीं दे के गया। सरकार सच्चार उठे, उन्हें क्या साइया पीरी अमीरी फकीरी घोड़ा ते जोड़ा, ते नौशो साहब ने फरमाया सदका सखी शाह सुलेमान दा दिता, जो जो किसी ने मंगया, जो जो किसी ने मंगया वो ही मेरे हाथ।
ہدیے نوشہ کامل نے دتا کہ 900 پاک آدھے نے پیڑھی والے مستانے تو میرے کو منگی کچھ نہیں 900 پاک نہ پیڑھی والے آدھے نے مستانے تو میرے کو منگی کچھ نہیں کہ پاک صاحب اینج ہاتھ جوڑ کے کھلو گئے اینج کر کے اپنے ہادی کامل دے کے کھلو گئے کہ پاک صاحب نے کی فرمایا پیر من دا پیر من دا پیر من دا پیر من دا ہوے گا جگ سارا پیر من دا ہوے گا جگ سارا اسا تے تینوں رب منیا تجھے سارے گاؤں والے سارے جگ والے سارے جہان والے پیر کہتے ہیں لیکن میں تیرا خاص مرید ہوں میرا عقیدہ سن میں تجھے پیر نہیں کہتا میں تجھے رب کہتا ہوں میں کہتا ہوں اللہ کی قسم جو اللہ کے عاجز بندے کو اللہ کی صفات دے اللہ کی ربوبیت کے شریک بنائے اس سے بڑھ کر مشرک کائنات میں کوئی اور بھی ہوگا یہ تو کفر بھی کر رہا ہے کہ اللہ کی ربوبیت کا انکار کر کے اس عاجز مردے کو رب مانتے ہوئے کہتا ہے پیر کہتا ہے تجھے جہاں لیکن میں تجھے پیر نہیں کہتا میں رب کہتا ہوں آئیے اہل توحید کے بارے میں قرآن کیا کہتا ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ جنہوں نے یہ کہا ہمارا رب اللہ ہے ثم استقاموا پھر اس پہ ڈٹ گئے قوم ناراض ہوتی ہے ہو جائے برادری ناراض ہوتی ہے ہو جائے قبیلہ ناراض ہوتا ہے ہو جائے جیسے میرے بھائی میرے شیخ زبیر ذکر کر رہے تھے اللہ نے جب والد صاحب رحمت اللہ علیہ کو توحید کا نور عطا فرمایا پورا گاؤں خاندان اسی گاؤں میں بسا ہوا سارے کے سارے دشمن ہو گئے رشتے ناطے ٹوٹ گئے منگنیاں ٹوٹ گئی زندگی ہماری تنگ کر دی تو مجبور ہو کر اپنے گاؤں کو چھوڑ کر اہل توحید کی بستی میں جا بسے کہ سب کی ناراضگی برداشت ہو سکتی ہے رب سے رشتہ توڑا والد صاحب عمرے پر آئے اللہ ان کی قبر کو جنت کا باغ بنائے ابو عمر فضل حق رحمت اللہ علیہ حرم میں درس دیا کرتے تھے میں نے لا کے والد صاحب رحمت اللہ علیہ کو ان کے سامنے بٹھا دیا ابا جان کی عمر اس وقت کوئی 73 سال کے قریب تھی ابو عمر رحمت اللہ علیہ مجھے جانتے تھے تو مجھے میرے والد صاحب کو ایک دن کہنے لگے بزرگو آپ کی عمر کتنی ہے حرم میں حلقہ لگا ہوا شیخ کا درس ہو رہا والد صاحب رحمت اللہ علیہ نے کہا 16 سال میری عمر ہے سارا مجمع دیکھنے لگا بابا چیٹی داڑی والا حرم جی جھوٹ مارن ڈے ابو عمر رحمت اللہ علیہ بھی پریشان ہو گئے کہا آپ نے کیا کہا کہا شیخ کافر تھا 16 سال پہلے مسلمان ہوا ہوں ایمان کی عمر میری 16 سال ہی ہے باقی عمر میری کفر پہ گزری ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ جنہوں نے یہ کہا ہمارا رب اللہ ہے نہ علی ہمارا رب نہ نوش و پاک ہمارا رب نہ پیر و فقیر ہمارا رب ہمارا رب صرف اللہ ہے ثم استقاموا پھر ڈٹ گئے قوم ناراض ہوتی ہے ہو جائے قبیلہ ناراض ہوتا ہے ہو جائے کوئی جلاتا ہے چلا دے کوئی گولی مارتا ہے مار دے یہ ڈٹ جانے والے قرآن ان کے لیے اعلان کر رہا ہے فلا خوف علیہم ولا هم يحزنون قیامت کا دن ہوگا نہ ان پہ کوئی خوف ہوگا نہ ان کے لیے کوئی غم ہوگا اللہم اجعلنا منہم ومعاہم وفیہم اللہ ہمیں بھی ان خوش نصیبوں میں شامل فرما دے جو رب کی توحید کو سمجھنے کے بعد ڈٹ جائیں پھر کسی کے ماتھے پر پڑے ہوئے بل مسئلے بدلنے کے لیے کافی نہ اب تو ہماری یہی حالت ہے کل کے درس کے بعد ایک بھائی نے مجھ سے پوچھا کہ شیخ اگر غیر اللہ کی نیاز آئے تو ہم پھر جانوروں کو ڈال سکتے ہیں ان سے لے لیں لیکن جانوروں کو ڈال دے خود نہ کھائیں میں نے کہا نہیں آپ کا لینا بھی ناجائز ہے آپ لے لو گے دینے والا سمجھے گا بھی ساڈی پارٹی کا بندہ ہے قبول تو کر لی
उसको गेट पे कहो भाई ये गैरुल्लाह की नजरों नियाज है, सुअर से ज्यादा हराम है, मैं इसे कबूल नहीं करता मेरे नजदीक। वो लौट जाए, कम अज कम आपके जरिए तौहीद का पैगाम तो उस तक पहुंचे। अल्लाह के लिए इस तौहीद के पैगाम को बयान करने के लिए एक छोटा सा वाकया बयान करते, बात को आगे चलाता हूँ। कल ही मुझे एक शेख ने ये मैसेज भेजा, अमेरिका में एक शख्स मुसलमान हुआ, दो दिन उसको मुसलमान हुए गुजरे थे, भी नमाज पढ़ी, मस्जिद में खड़ा होकर माइक्रोफोन पकड़ लिया और सूरत फातिहा पढ़ी और रोता हुआ सूरत फातिहा के बाद पढ़ता हुआ बाहर निकल गया। इमाम साहब को बड़ी हैरानी हुई कि इसने कोई तकरीर नहीं की, कुछ कहा नहीं, सिर्फ सूरत फातिहा पढ़ी और चला गया। उस मस्जिद का इमाम उस न्यू मुस्लिम के पीछे पीछे जाता है और उसको पकड़ के पूछता है तूने ये क्या किया? कहा मुझे मुसलमान हुए सिर्फ दो दिन हुए हैं और कल ही मैं नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक हदीस पढ़ रहा था कि तुम्हें अगर एक आयत भी पता लग गई है तो लोगों को बता दो। तो मैंने फातिहा पूरी याद कर ली। मैंने कहा यहाँ तो नबी ने एक आयत का हुक्म दिया, मैं तो सात आयतें याद कर चुका। जिसकी आवाज दहलीज पे आके मलंगने लगाई नजरे अल्लाह नियाज़े हुसैन, तूने उसके कश्कोल में आटा डाल दिया क्या? तौहीद की दावत दी? मुहर्रम के नाम पे हलवे कबूल करने वाले, ग्यारहवीं की खीर कबूल करने वाले, अहले शिर्क की मजलिसों के खाने अपने घर में रख लेने वाले, बाद में जानवरों को फेंक देने वाले, ये मुजरिम, ये मुशरिक क़यामत के दिन क्या तेरा गिरेबान नहीं पकड़ेगा? मैं इसके दरवाजे पे गया था, मैंने कहा था अली जनाबा, मैंने कहा था बाबा के नाम का, इसने दिया नहीं लेकिन मुझे कुछ कहा भी नहीं। आप पे और मुझ पे फर्ज है इस तौहीद के मैसेज को आगे आम करें, वगरना आपका पड़ोसी मुशरिक, आपका कजन मुशरिक, आपका रूममेट मुशरिक, आपका दोस्त मुशरिक, आपका साथी मुशरिक क़यामत के दिन गिरेबान पकड़ेगा कि 60 साल की दोस्ती, 40 साल का पड़ोस, 30 साल की कारोबारी शराकत रही, इसने दुनिया का हर मसला मेरे साथ डिस्कस किया, सिर्फ ईमान की बात मुझे कभी नहीं बताई, क्या जवाब देंगे क़यामत के? ये अहले ईमान है जिनका जिक्र मालिक फरमा रहा, जो ईमान लाने के बाद, तौहीद को समझने के बाद, अल्लाह को रब कहने के बाद फिर डट जाते हैं। नतीजा क्या निकलता है? उलाइक असहाबुल जन्ना खालिदीन फीहा जज़ाअन बिमा कानू यअमलून। यही अहले जन्नत है, यही अहले जन्नत है जहां हमेशा हमेशा रहेंगे और ये उन्हें सिला मिल रहा है जो दुनिया में करके गए। अल्लाह के लिए सवाल करता हूँ, इस 60-70 साल जिंदगी में मैंने और आपने अल्लाह की तौहीद के लिए क्या किया है? हमारा माल, हमारी जुबान, हमारी कलम, हमारी सलाहियतें ला इलाहा इल्लल्लाह की तहरीक में कितना हिस्सा डालती हैं? रात को बिस्तर पे लेटते हुए सोचिए, महाना तनख्वाह में से तौहीद को फैलाने के लिए मैंने क्या किया? अपनी सलाहियतें मैंने कितनी खर्च की? कितनी लोगों को जुबान से, कलम से, आवाज लगाकर, लिखकर, तहरीर की सूरत में मैंने उन तक पैगाम पहुंचाया? कुछ भी नहीं कर सकता था, पकड़ के उलमा की मजलिस में तो ला सकता था, ये मशाइख हमारे तशरीफ फरमा है, इनके दरूस होते हैं, उनमें तो ला के बिठा सकता था। क्या किसी एक बंदे को मैंने ला कर किसी के सामने बिठाया? अगर बिठाया और वो राह हिदायत का राही बन गया तो समझ लो एक पूरी जिंदगी अल्लाह ने आपको तोहफे में और अता कर दी, और अगर ये नहीं तो याद रखना क़यामत के दिन हमें जवाब देना होगा। आज शिर्क की कैफियत क्या है? झूठे पीर, मनघड़त बाबे, मीडिया के जरिए अवामुन्नास तक, एक एक मजलिस में लाखों अफराद तक कुफर और शिर्क को कैसे फैला रहे हैं, और उसके मद्दे मुकाबल हमारी नींदों की हालत क्या है? आइए ये एक मंजर मैं आपको भी दिखाता चलूँ, सुनाता चलूँ। पाकिस्तान के एक पीर साहब हैं, साईं मौज अली अवेसी, कुत्तों वाली सरकार, जिथे जाता है कतूरे नाल ही होंगे ने। प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो शौकिया तौर पे कुत्ता पालता है उसके सवाब में से कितना कम होता है? जी खैरात, खैरात कितना होता है? और पहाड़ के दरिया, और इसके साथ एक कुत्ता नहीं को 15-20 कुत्ते हैं, ये जहाँ जाता है कुत्तों को साथ लेके जाता है। एटीवी चैनल है पाकिस्तान का, उस चैनल पर यह बैठा हुआ और कुफर कैसे बकता है, कहता ये जो दिल है ना, एक कोठा रब दा है, दिल रब का कोठा है, अल्लाह ने इंसान पैदा किया, फिर अल्लाह खुद इंसानों के अंदर आ गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। इंसान कितने हैं? करोड़ों हैं जी, अरबों हैं। रब कितने हुए? हर बंदे के अंदर एक रब हुआ ना, तो रब कितने हुए? ये भाई बॉर्डर पार वाला अकीदा है, फेक कंकर निकले शंकर। 14 अगस्त वालों, अकीदे नहीं बदले, सरहदें बदली हैं।
अकीदे वही चले आ रहे हैं। हर कंकर में शंकर, वो कहता है कोठा रब दा है, रब ने इंसान को पैदा किया फिर खुद ही उसके अंदर आ गया। फिर कुत्तों का ये पीर मेरे सच्चे रब पर झूठ बोलते हुए कहता है वल अर्श कुलूबुल मोमिनीन, कहता है कुरान पाक में लिखा हुआ है कि मोमिन का दिल अल्लाह का अर्श होता है। वो टीवी एंकर कहती है कि ये आयत मैंने कभी पढ़ी सुनी नहीं, का अब जाके खोल के देख लेना, अब जाके देख लेना कुरान के अंदर लिखा हुआ है। तो जनाब आपकी मुलाकात कराती हूँ साई मौज अली अवैसी से। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। की हाल है तड़ा, कैसे हैं आप? अल्हम्दुलिल्लाह करम शुक्र फजल रहमत सच्चे रब दी। अच्छा जी, ये सारे कुत्ते बड़े आराम से सो गए, ये सो जाते हैं ऐसे? हाँ जी सो जाते हैं, जब जिधर भी सुलाम सो जाते हैं। तो ये आपने इन्हें कैसे सुलाया? कहना मानते हैं ना। अच्छा तो आपने, मैंने तो नहीं सुना कि आपने इन्हें कहा हो कि सो जाओ। इधर लेके आया हूँ ना स्टूडियो में, तो इनको बोला है इधर बैठ जाओ, जिधर मैं बैठता हूँ उधर ये बैठ जाते हैं। और जितनी देर आप बैठते हैं बैठे रहते हैं? ये बैठे रहते हैं। अब ये आप खड़े हो तो ये सारे खड़े हो जाएंगे? ये सब खड़े हो जाएंगे। जरा खड़े होके दिखाएं। चलो चलो। अच्छा अच्छा बिठा दे फिर इन्हें। कान टूटे, इधर आ जाओ बेटा, बेटा बेटा इधर आओ, बैठ जाओ बैठ जाओ बैठ जाओ। और ये कौन है? छोटू कनपुरा। इसका क्या नाम है? कनपुरा। कनपुरा इसके बाप के कान टूटे हैं ना, एक अच्छा। कान टूटा हुआ है। अच्छा। और इसके कान पूरे हैं। अच्छा। ये कनपुरा, इसका नाम कनपुरा रखा हुआ है। अच्छा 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 अच्छा, जबरदस्त। ये नहीं मानता आपकी बात? नहीं मानता है, प्यार से खड़ा है। अच्छा तो इसे कैसे कहेंगे कि बैठ जाओ? बैठ जाओ बैठ जाओ नीचे बैठ जाओ बैठ जाओ बेटा बैठ जाओ। अच्छा ये कुत्तों के साथ आपका कोई खास प्यार है? हाँ जी। ये मतलब कोई खास नस्ल के नहीं है ये जो फिर रहे होते हैं? हाँ ये आम ही है। अच्छा तो बैठ ये गया है? बैठ गया है। हाँ। लेकिन वो कोई जरा ध्यान से बैठा है, बाकियों की तरह नहीं है कि सो गया। हाँ। अब आपने इरादा किया है कि आपने जूता नहीं पहनना? हाँ जी इरादा किया। तो गर्मी, जो लोग घुंघरू बांधते हैं ना जूता नहीं पहनता, ये जो पहलवान होता है अखाड़े में पहलवानी के लिए निकलता है ना तो जूते उतार देता है, कपड़े उतार देता है, उसका सिर्फ लागट होता है, इधर लंगोट होता है, लंगोट होता है, वो भी कपड़े उतार देता है। जब कुत्ता लड़ाना होता है ना बेड़ी में मैदान में, उसका भी पटा उतार लेती है। हैं? अब ये मैदान में उतर गया, इसका पटा उतार दो। हैं? जब घुंघरू बांधती है ना कंजरी, कंजरी घुंघरू बांधती है मैदान में निकलती है, वो भी जूते उतार देती है। सही। उसके घुंघरू बांधने में और इन घुंघरुओं के बांधने में क्या फर्क है? ये हकीकी इश्क में है, जो वो तो पेट के लिए बांधती है, वो अपने पेट के लिए, अपने नफ्स के लिए बांधती है, अपनी ख्वाहिशात के लिए बांधती है, नफ्सियाती ख्वाहिशात जड़ी दुनियादारी की ख्वाहिशातें हैं उनके लिए बांधती है। आपने किस ख्वाहिश में बांधा है? मैं अपने मोहब्बत, अपने मुर्शिद की मोहब्बत की ख्वाहिश के लिए। अच्छा, हर किसी की एक ख्वाहिश होती है। अच्छा, अब आपकी मोहब्बत के मुख्तलिफ दर्जे हैं, यानी एक मुर्शिद की मोहब्बत है, एक अल्लाह की मोहब्बत है, ये दो फर्क चीजें हैं? ये दोनों एक ही चीज है? एक कोठा रब दा है, एक कोठा किदा है? रब दा कोठा है, ये इंसान दा पुतला बने, रब खुद ही इस दे विच। अच्छा। वल अर्श कलूबुल मोमिनीन, अल्लाह दा कुरान फरमा रहा है बे इंसान दा मोमन दा दिल रब दा अर्श। अच्छा मैंने नहीं पढ़ा ये कहीं। अब सुन लिया है ना? इस तरह से नहीं पढ़ा। अब सुन लिया है ना ते देख भी लेना, कुरान की आयत है। मतलब इस तरह से कलूबल मोमिनीन भाई मोमना दे कलब जड़े ने ओ अल्लाह दा अर्श। بالله من الشيطان الرجيم ويوم القيامة ترى الذين كذبوا على الله وجوههم مسودة
أليس في جهنم مثوى للمتكبرين. اے مخاطب، جن لوگوں نے اللہ پر جھوٹ بولا تم قیامت کے دن دیکھو گے کہ ان کے چہرے سیاہ ہو رہے ہوں گے، کیا تکبر کرنے والوں کا ٹھکانہ دوزخ میں نہیں ہے؟ اور یہ قرآن کے 30 پاروں میں موجود جو امام غائب اٹھا کے بھاگا ہوا ہے اس کے اندر ہو تو ہو سکتا ہے؟ قرآن پاک کے اندر جو اللہ نے نازل کیا اس میں موجود؟ یہ چینل کے ذریعے بیٹھا ہوا کفر پھیلاتے ہوئے کہتا ہے کہ یہ قرآن پاک کی آیت ہے، جا کے دیکھ لو کہ مومنوں کا دل اللہ کا عرش ہے، حالانکہ یہ عقیدہ قرآن میں نہیں ہے، شیعوں کے باطل گمراہ عقیدوں میں موجود ہے. ایک شیعہ عالم سید عادل علوی اپنی کتاب الامام الحسین فی عرش اللہ، اس کتاب کا نام ہے، صفحہ نمبر اس کا 60 ہے، اس پہ یہی کفر لکھتا ہے، قلب المؤمن عرش الرحمن، کہ مومن کا دل جو ہے وہ اللہ کا عرش ہے. آپ نے قوالی نہیں سنی، دما دم مسکل اندر علیدہ پہلا نمبر، اللہ علی دم دم دے اندر، رافضیوں نے کہا علی دم دم کے اندر، صوفیوں نے کہا اللہ دم دم کے اندر، دونوں عقیدے کفر کے عقیدے ہیں، نہ علی کسی کے روح کے اندر ہے نہ اللہ کسی کی روح کے اندر. الرحمن علی العرش استوا، رحمان اپنے عرش پہ ہے. سیدنا علی شہادت کا جام پی کے رب کی جنتوں میں ہے، وہ انسانوں کے اندر نہیں. یہ ظالم میرے مولا پر جھوٹ بولتا ہے، آئیے جھوٹ کی نسبت مالک کی طرف کرنے والوں کا حال قرآن حکیم سے سنتے ہیں، قیامت کے دن کیا ہوگا؟ وَيَوْمَ الْقِيَامَةِ تَرَى الَّذِينَ كَذَبُوا عَلَى اللَّهِ، ان لوگوں کے چہروں کو قیامت کے دن دیکھو گے جنہوں نے اللہ پر اس دنیا میں رہتے ہوئے جھوٹ باندھے، وُجُوهُهُمْ مُسْوَدَّةٌ، ان کے چہرے سیاہ ہو چکے ہوں گے. أَلَيْسَ فِي جَهَنَّمَ مَثْوًى لِّلْمُتَكَبِّرِينَ، تکبر کرنے والے، جھوٹ بولنے والے، حق کو جھٹلانے والوں کا برا ٹھکانہ یہی جہنم ہے. یہ اللہ پر جھوٹ بولنے والے ان کے چہرے قیامت کے دن تو سیاہ ہوں گے، رافضیت کے چہرے دنیا کے اندر بھی سیاہ ہے، دنیا کے اندر بھی گورے چٹے نہیں ہیں، دنیا کے اندر ہی پھٹکار پڑی ہوئی ہے. ابو بکر عمر عثمان کو گالیے دینے کی وجہ سے دل بھی کالا ہو چکا ہے، من بھی کالا ہو چکا ہے، تن بھی کالا ہو چکا ہے. اور اللہ کی قسم جو شرک کرتا ہے اس کا دل سیاہ ہو جاتا ہے، نکتے لگتے لگتے اس پہ زنگ چڑھ جاتا ہے اور پھر اس پہ پھٹکار کی مہر لگ دی جاتی ہے، وہ لوٹ کر جس کو اللہ ہدایت دے وہی آتا ہے. آئیے مالک فرمان سنتے ہیں، الا الذين تابوا واصلحوا واعتصموا بالله واخلصوا دينهم لله فاولئك مع المؤمنين. ہاں جو لوگ شرک و نفاق سے توبہ کر لے، اللہ کی رسی کو چمٹ جائے، اللہ کی رسی کو مضبوطی سے تھام لے اور اس کے لیے دین کو خالص کرے، قربانی اللہ کے نام پہ ہو تو خالص اللہ کے نام پہ، پھر وہ پیر بابے کے نام پہ نہیں ہو سکتی. شاہ جمال ککڑ گھنتے پتر ڈیر تالان، پھر مومن کی زبان سے نہیں نکل سکتا. زبا اللہ کے لیے، خون اللہ کے لیے بہاتا ہے تو پیر و بابا کے لیے نہیں، سجدہ اللہ کے لیے کرتا ہے تو ڈھیری اور قبر کے لیے نہیں، طواف بیت اللہ کا کرتا ہے تو لال شہباز کا نہیں، پھر اپنے دین کو خالص کرے اللہ کے لیے. مالک فرماتا ہے یہ وہ لوگ ہیں جو اہل ایمان کے ساتھ ہیں، دنیا کے اندر بھی اہل ایمان کے ساتھ ہیں اور جنت میں بھی اہل ایمان کے ساتھ ہوں گے. اللہ کی رسی سے چمٹنے کا معنی یہ ہے کہ باقی تمام شریکوں سے، باقی تمام دروں سے منہ موڑ لے، کیونکہ حدیث قدسی ہے، مالک فرماتا ہے میں شریکوں سے بیزار ہوں، بے نیاز ہوں. ایک عمل میں اگر اللہ کے ساتھ کسی اور کی رضا کو شریک کرو تو اللہ اس پورے عمل سے ہی ہاتھ اٹھا لیتا ہے، اللہ کسی کی شراکت کو برداشت نہیں کرتا. اہل ایمان جب توحید کو سمجھ جاتے ہیں پھر ان کی کیفیت کیا ہوتی ہے؟ آئیے مالک فرمان سنتے ہیں، اصحاب کہف کے بارے میں مولا فرماتا ہے، انہم فتیتن آمنو، وہ نوجوان تھے چند، وہ چند نوجوان تھے جو ایمان لے کر آئے، بربہم اپنے رب پر ایمان لے آئے، ایک اللہ کو خالق و مالک مانا، وزدناہم ہدا، پھر ہم نے ان کو اور مزید ترقی دی ایمان میں، ہدایت میں. وربطنا علی قلوبہم اذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والارض، ہم نے ان کے دلوں کو مضبوط کر دیا، جوڑ دیا، دل مضبوط اہل ایمان کے ہوتے ہیں. انہوں نے اپنی قوم کے سامنے آواز کیا لگائی، ربنا رب السماوات، ہم اس رب کو رب مانتے ہیں جو آسمانوں کا رب ہے، جو زمینوں کا رب ہے. نوش و پاک کو رب کہنے والوں ہمیں بتاؤ، آسمان کا کون سا ٹوٹا اس پیر نے بنایا ہے، زمین کا کون سا ٹکڑا اس پیر نے بنایا ہے، اپنے جسم کا کون سا حصہ اس پیر نے بنایا ہے. لاہور کا نوری بوری بابا، کوڈا بابا، وہ کوڈا ہو کے چلتا ہے،
उसके सामने कव्वाल बैठ के कहता है लोकी अरशा उत्ते लभदे ने रब बोरी वाले दे ओले आ बैठा। लोग अल्लाह को अरशों पे ढूंढते हैं और भूल जाते हैं कि लाहौर के अंदर पीर नूरी बोरी वाला इसकी ओट में असल में अल्लाह आकर बैठा है। मैं लोकी लोकी अर्श दे उत्ते लभदे ने अर्श दे उत्ते लभदे ने लोकी अर्श दे उत्ते लभदे ने रब गोरी ओले आ बैठा मैं पौनी ये धमाल नूरी गोरी बाड़े मैं पौनी ये धमाल नूरी गोरी बाड़े लोकी अर्श दे उत्ते लोकी अर्श दे उत्ते लभदे ने जिदे उत्ते लभदे ने रब गोरी ओले आ बैठा मैं पौनी ये धमाल नूरी गोरी बाड़े मैं पौनी ये धमाल नूरी गोरी बाड़े। मैं ऐसे मुजरिमों से सिर्फ अकल का एक ही सवाल करता हूं, मेरे सच्चे रब ने तुम्हारे रब को कोड़ा किया हुआ है, ये कमर किसने झुकाई है? बोलो, नाराज तो नहीं हो? ये कोड़ा किसने किया नूरी बोरी वाले को? अल्लाह ने, सच्चे रब ने। हम कहते हैं इसको रब कहने वालों, और किसी का काम ना करवाओ, इससे को अपनी कांड सिद्धि कर ले। या इमरान भाई से रब्ता करने को तशलीये से कमर मिलती हो तो लाके उस बाबे को लगा दे। तुमने उसको रब माना, उसको रब कहा जो अपने जिस्म का मालिक नहीं। और असहाबे कहफ अहले ईमान आवाज लगा रहे हैं, फकालु रब्बुना, हमारा रब वो है रब्बुस समावाती वल अर्द, जो आसमानों का रब है, जो जमीनों का रब है। लन नदउवा मिन दूनिही इलाहा, हम अल्लाह को छोड़ के किसी और को इलाह कह सकते? और अगर हम कहेंगे तो फिर हमने बहुत बुरी बात कही। हम कहते हैं अल्लाह की कसम, आज अहले तौहीद यही ऐलान करते हैं, अहले हदीस यही ऐलान करते हैं, हमारी जुबानें काटी जा सकती हैं, गर्दनों को जिस्मों से अलग किया जा सकता है, अहले हदीस की जुबान से किसी और की उलूहियत और रबूबियत का नारा नहीं लगवाया जा सकता। ये कहने वाले जो मर्जी कह ले, ये अली को नहीं मानते, ये नबी को नहीं मानते। हम कहते हैं हम अली और नबी को अल्लाह नहीं मानते, रब नहीं मानते, अल्लाह का प्यारा जरूर मानते हैं, अपने लिए रहबर और रहनुमा जरूर मानते हैं। मालिक ऐलान करवाता है अपने नबी से, कहिए कुल इन्नमा अना बशरुम मिस्लुकुम, है नबी कह दीजिए मैं इंसान हूँ, बशर हूँ, तुम्हारी तरह का बशर हूँ, मेरे ऊपर वही आती है। और वही क्या आती है? वही के वो अल्फाज अपने दिल में बिठाइए अल्लाह के लिए। हमारी नजरें अल्लाह की कसम आपकी जेबों पे नहीं है, चंदोर नजरानों पे नहीं है, हमारी नजरें अहले हदीस दुआत की नजरें, ऐ दुनिया वालों, आदम के बेटो, तुम्हारे जिस्म की चमड़ी पे है, इसको जहन्नम की आग से बचा लो। हम ना तुमसे ग्यारहवीं मांगते हैं, ना बारहवीं, ना कुर्बानी की खाले, ना चंदे। हम कहते हैं अपनी जान को जहन्नम से बचा लो, इस आवाज़े को सुन के ईमान ले आओ, हो सकता है तुम्हारा तौहीद पे आना हमारी निजात का जरिया बन जाए। ऐ नबी कह दीजिए मैं बशर हूँ तुम्हारी तरह का, मुझ पे वही की आती है, वो सुनो, इलाहुकुम इलाहु वाहिद, वही आती है, तुम्हारा इलाह इलाह वाहिद है, इलाह बराद सिर्फ अल्लाह। فمن كان يرجو لقاء ربه, जिसको ये उम्मीद है कि मैंने अल्लाह के पास जाना है, अल्लाह से मुलाकात करनी है, फलयअमल अमलन सालिहा, वो नेक अमल करे, वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा, वो अल्लाह की इबादत में किसी और को शरीक और पार्टनर ना बनाए। ये हक है अहले ईमान का, तौहीद को समझिए। फिर जो चाहता है कि मैं अल्लाह का दीदार करूं, इस आयत से मौला का दीदार भी साबित हो रहा है, अहले तौहीद जन्नत में अपने रब का दीदार करेंगे। अल्लाह हमें उन सब को उन प्यारों में शामिल फरमा दे जो जन्नतुल फिरदौस में तेरे प्यारे मुखड़े का दीदार करेंगे। दावत तौहीद देने वाली सबसे अजीम किताब कुरान हकीम है, इसीलिए हम लोगों को दावत देते हैं लोगों की लिखी हुई मन घड़त किताबों को फेंक कर अर्श वाले की भेजी हुई किताब को पढ़ा कर। जिस किताबें जिन किताबों के मुकदमे में ही मौलवी साहब ने लिख दिया कि फला सन फला महीने में मेंटली तौर पे अपसेट था, डॉक्टरों ने कहा था कि आराम करो, मैंने कहा था वेला टाइम है, चलो किताब ही लिख छड़ा, और उसने बैठ के किताबें लिखनी शुरू कर दी। पागल की पढ़ी हुई किताब में क्या मिलेगा? ये वो किताब है
ला रईब फी, जिसमें कोई शक, जिसमें कोई ज़ेर ज़बर की कमी बेशी, जिसमें कोई आयत का आगा पीछा हो सकता, ये मौला का उतारा हुआ कलाम है। लोगों की किताबों को छोड़कर, हजरतों के मलफूजात से मुंह मोड़कर, अर्श वाले के कलाम से जुड़िए, ये वो किताब है। आइए, मालिक फरमाता है, कुल उहिया इलैया अन्नहु इस्तमा नफरुन मिनल जिन्न फकालू इन्ना समिअना कुरआनन अजबा। तुम कहो ए नबी, मेरे तरफ, मेरे रब की तरफ से वही की गई, तहकीक जिन्नों की जमात ने कुरान सुना और कहा, ए कौम, हमने एक अजीब कलाम सुना है, कुरान सुना है। यहदी इला रुश्द, ये किताब, ये कुरान हकीम हिदायत की तरफ, रुश्द की तरफ हिदायत देती है। फआमन्ना बिही वलन नुशरिक बिरब्बिना अहदा, हम इस कलाम को सुन के अल्लाह पर ईमान ले आए हैं और अब अपने रब के साथ हम किसी को शरीक नहीं बनाएंगे। वअन्नहु तआला जद्दु रब्बिना मत्तखदा साहिबतन वला वलदा, वो हमारा रब है, उसकी शान बड़ी बुलंद है, उसने ना किसी को बीवी पकड़ा है ना किसी को बेटा पकड़ा है। जालिमों ने, अहले शिर्क ने अल्लाह की तरफ बीवियों की निस्बत भी की। मलफूजात अहमद रज़ा भी अपनी किताब के अंदर मूसा सुहाग, जिसको वो अल्लाह की नऊज़ु बिल्लाह बीवी कहा करता था, उसका किस्सा बड़े अदब से जिक्र करता है और हमें कुरान दरस देता है, अल्लाह की कोई बीवी बेटा, अल्लाह इन कमजोरियों से पाक है। लोगों, तौहीद सीखनी है, मनहजे तौहीद सीखना है, तो आइए, यूसुफ अलैहिस्सलाम जेल के अंदर, कैद के अंदर है, लेकिन मौका मिलता है तो अपने जेल के साथियों को तौहीद का पैगाम देते हुए सवाल करते हैं, अरबाब मुतफर्रिकून खैरुन अमिल्लाह, ऐ मेरे जेल के साथियों, मुझे बताओ, मुख्तलिफ अलग अलग बनाए हुए रब बेहतर है या तन्हा जबरदस्त कुव्वतों वाला कहार अल्लाह बेहतर है? कभी नूरी बोरी के दर पे गिरने वालों, कभी नोशो पाक के दर पे गिरने वालों, कभी मुर्दे हजवेरी को दाता कहने वालों, कभी इंडिया के किसी बापे को गरीब नवाज, बंदा नवाज कहने वालों, बताओ ये 2500 रब बेहतर हैं या एक रब बेहतर है? जो एक रब पे राजी हो जाता है वो दर दर के धक्के, और जो एक रब पे राजी नहीं होता वो दर दर के धक्के खाता है। उसको पूजने के लिए कुछ ना मिले, पूजने के लिए कुछ ना मिले। बारा कऊ इस्लामाबाद के करीब एक गांव है, बारा कऊ छोटा सा, देखा है मैंने, वहां पूजने वालों को किसी बाबे की कब्र नहीं मिली। अल्लाह की कसम, अपनी आंखों से देखा है, आपको भी दिखा सकता हूं। मुशरिकों को कुछ ना मिला, बिजली का एक खंबा लगा हुआ था, उसी पे बोर्ड लगा दिया पीर खंबे शाह, और उसी पे धागे बांध दिए, टाकियाँ बांध दी, तावीज बांध दिए। मैं कहा जी नहीं, पाकिस्तान लोड शेडिंग होती, यही खंबे शाह करवाद, ये थलो थलो सारी बिजली इंडिया सप्लाई कर रहे हैं, इन फाड़ लो। तुम्हें पूजने के लिए कुछ ना मिला तो लोहे को पूजना शुरू कर दिया। ये लोगों, तुमने बनाए हुए, तुम्हारे बाबों ने बनाए हुए नाम है, अल्लाह की कसम सच है, जो एक रब पे राजी नहीं होता वो फिर कहीं भी राजी नहीं हो सकता। मा तअबुदून मिन दूनिही इल्ला अस्मान समैतुमूहा अंतुम व आबाउकुम मा अंज़लल्लाहु बिहा मिन सुल्तान। ये जिनको तुम पूज रहे हो, ये नाम है जो तुमने घड़ लिए, तुम्हारे आबाओ अजदाद ने घड़ लिए, अल्लाह ने इस पे कोई दलील नहीं उतारी। ये नाम घड़ के पूजने का सिलसिला पुराने मुशरिकों से चल रहा है, आज तक चलता आ रहा है। हाँ, फर्क है, आज के दौर का मुशरिक इतना पागल है कि उसे चज के नाम भी नहीं मिलते। पुराने मुशरिकों को नाम चज के मिल जाते थे, आज के मुशरिकों नाम भी चज के नहीं मिलते। चंद नाम मैं आपको बताऊं, जो मज़ारात के ऊपर बोर्ड लगे हुए हैं, जरा मेरे साथ रहिए और इन बोर्डों को देखिए, बाबा जी पेप्सी वाली सरकार, बाबा जी पेप्सी वाली सरकार, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊ, हजरत बाबा शादी शहीद रहमतुल्लाह अलैह। मैंने एक मौके पर कहा था, आज फिर कहता हूँ, ये शादी वास्ते शहीद होया या शादी तो बाद बुढ़ी दे हाथों शहीद होया है? ये किसके हाथों शहीद हुआ, शादी करवाने के लिए या शादी करवा के शहीद? एक और पीर है, दरबार आलिया हजरत गराड़े वाली सरकार, मैं हाथ बांध के उलमाए कबूरियों से पूछता हूँ, गराड़े वाली सरकार का तर्जुमा तो कर दो, केड़ी जुबान दा लफ्ज है हजरत गराड़े वाली सरकार? कबर परस्तो, जरा इसका तर्जमा तो बता दो। पीर लाल शाह की कबर पे बोर्ड लगाया हुआ, दरबार की तरफ पुश्त करके खड़ा होना मना है, तुमने इसको काबे से भी बढ़ा लिया। क्यों जी, काबा शरीफ किसी के लिए खुल जाए तो खुश नसीब है या बदनसीब? खुश नसीब है। जब काबे के अंदर दाखिल होगा, चार दीवारें हैं ना, कांड बाहर छट के जाएगा ना लेके जाएगा, साथ लेके जाएगा, तो एक दीवार को तो पुश्त होगी। बड़ा गुस्ताख है, काबे को पुश्त कर रहा है, कहता काबे को पुश्त हो जाए खैर सल्लल्लाह, पीर की कब्र को पुश्त नहीं होनी चाहिए। बाबा जी तोता साईं सरकार,
तोता साईं का, जिसका बच्चा नहीं बोलता पीर तोते शाह की कब्र पे लाके नमक चटा दो, टैं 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 करता हुआ जाएगा वापस, पीर तोते शाह हो गया। तुम्हें बंदा नहीं मिला पूजने के लिए, तोते को पूजना शुरू कर दिया। लाहौर का बड़ा मशहूर पीर है, पीर घोड़े वाला, घोड़े शाह। हजरत सैयद बहाउद्दीन झूलन शाह बुखारी सोहरवर्दी अलमारूफ हजरत घोड़े शाह सोहरवर्दी के मज़ार पर मन्नतें और मुरादें मांगने वालों का रश यूँ तो सारा साल ही लगा रहता है, लेकिन मुहर्रमुल हराम में ये दरबार अकीदत मंदों से भरा रहता है। मज़ार की देवड़ी में मिट्टी के घोड़ों की ढेरियाँ लगाई गई हैं, जहाँ हर आने वाला अपनी मन्नत के लिए ये घोड़े खरीदता है और फिर नंगे पाँव मज़ार में दाखिल होकर दिए जलाए जाते हैं और उनके पास मिट्टी के घोड़ों को रख दिया जाता है और फिर मन्नत मुराद पूरी करने के लिए दुआ मांगी जाती है। चैनल स्कीम से बनते हैं तो इधर मुझसे बैर दरबार में भेजते हैं, ठीक है, जब वो मुझसे उनसे हम भी ख़रीदते हैं, ठीक है, तो इधर औरतें आदमी आते हैं तो मुझसे मुझे नेक खैश मंदे के लिए लेकर जाते हैं, हम दरबार चढ़ाते हैं, उनकी नेक जैद और खैशात पूरी होती हैं। आते हैं हम, अपने इधर बुजुर्ग हैं, अपने भी अजीज़ों का अरब हैं, वहाँ आई हूँ, वहाँ भी दुआ मांगने आनी है, फूल चढ़ा दी। हम जुमे वाले दिन स्पेशल दुआ वगैरह के लिए आते हैं और यहाँ से फूल वगैरह खरीदते हैं। बस यही दुआ करके सबकी मगफरत के, अल्लाह ताला ने जन्नत अल-फिरदौस में जगह दे, गुनाह माफ़ करे, कब्र के अज़ाब से बचाए और नेकी की राह पे चलने के हमें तौफीक दे। मुहर्रमुल हराम के दौरान मज़ार के बाहर मेले का समा रहता है। एक और हजरत है कामा वाली सरकार, कामा वाली सरकार, उसके नजदीक सब सारे कौवे इकट्ठे थे, बाबा जी बैठा था और बाबा जी ने बड़ी मुश्किल समाल साइज का पेंपर नहीं कह सकता, लंगोट बंधा हुआ है, बाकी सारा ही नंगा है, सज्जे खब्बे सारे उसके कौवे बैठे हुए हैं। और कव्वाल इस कामा वाली सरकार की शान कैसे बढ़ाता है, अल्लाह के अलावा इसे कैसे पूछता है, कहता कामा वाली सरकार आ गए बंदे तेरे, उर्स लगा लोग आए, और ये मुशरी कह रहा है ए कामा वाली सरकार ये जितने आए हैं ये तेरे बंदे हैं, रब के बंदे नहीं। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। कामा वाली सरकार आ गए बंदे तेरे, सोनिया इको ही चाती मार दे कम बन जाएंगे मेरे, तू एक दफा मेरी तरफ देख ले मेरे सारे अड़े में काम हो जाएंगे। ये ओ कामा वाली सरकार आ गए मंगते तेरे, कामा वाली सरकार आ गए मंगते तेरे, सोनिया इको ही चाती मार दे कम बन जाने मेरे, सोनिया इको ही चाती मार दे कम बन जाने मेरे, तू ते करके चंगा प्यार, गुजरात नु छड़िया तार तेरे फैज बथेरे, ये मुरीद अल्लाह के बंदे बनना पसंद नहीं करते, मुर्दों के बंदे बनते हैं, और मुर्दा भी वो जो अपना इस्तंजा ना कर सका, जो गुस्ल और कफन ना कर सका, जिसको लोगों ने नंगा करके नहलाया। हजरत बाबा पीर एट सरकार लाहौरी के अंदर मैंने एक और मज़ार देखा, पीर एट सरकार, उसको कोई और नाम नहीं मिला, पीर एट सरकार, कामा वाली सरकार के बंदे उसकी कब्र पे आके मजीद क्या कहते हैं, बड़ी ऊंची शान तेरी सोने रोदे वालिया, तेरी कब्र बड़ी खूबसूरत है, तेरी शान बड़ी ऊंची है, अल्लाह के लिए सुनिएगा मेरे जुमलों को, खास तौर पे वो लोग जिनको उलमाए सू ने गुमराह किया कि इस उम्मत में शिर्क नहीं होगा, उम्मत से शिर्क उठा लिया गया, शिर्क वाला मामला खत्म हो गया, वो इस कामा वाली सरकार के बंदे की कवाली सुने, बड़ी ऊंची शान तेरी सोने रोजे वालिया, असा ते दुआरा तेरा काबा बना लिया, तेरी कबर को हमने काबा बना लिया, तेरे दुआरे को हमने काबा बना लिया, असा ते दुआरा तेरा काबा बना लिया, साडा हज होंदा लेके तेरे रोजे दे फेरे, हमारा हज होता जब तेरी कबर के गेड़े फेरे मार लेते हैं, चक्कर मार लेते हैं, लोग हज करने के लिए मक्का जाते हैं, बैतुल्लाह का तवाफ करते हैं, अहले ईमान उनका हज वहाँ पे होता है, हम सस्ता वाला हज कर लेते हैं, पीर कामा वाली सरकार की कबर का तवाफ कर लेते हैं, यही हमारा काबा है और यहीं पर हमारा हज है। असते दुआरा तेरा काबा बना लिया, असते दुआरा तेरा काबा बना लिया, साडा हज हुंदा लेके तेरे रोजे दे फेरे, इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। और इस कामा वाली सरकार के बंदे हाथ उठा के रो रहे हैं, आंसू बह रहे हैं, पीर की तरफ मुतवज्जा होके पुकार रहे हैं, अरे ओ भाई जो अपनी बीवी के आंसू ना चुप कर खुश करवा सका, अपने बच्चों के ना करवा सका, वो तुम्हें क्या अता देगा, सच कहा था मेरे रब ने, वमा युमिनु अक्सरुहुम बिल्लाहि इल्ला व हुम मुशरिकून, बहुत से ईमान लाने का दावा करने वाले उनकी हकीकत ये है कि वो शिर्क के अंदर डूबे हुए हैं। एक पीर साहब, पीर हलवे वाली सरकार,
हलवे वाली सरकार, उस हजरत का नाम ही है। इन मन घड़त भेड़ियों को पूजने वालों सुनो, कुरान करीम आवाज लगा के तुम्हें बता रहा है, इनिल हुक्म इल्ला लिल्लाह। हुक्म किसका है, ऑर्डर किसका है, बादशाहत किसकी है, शहनशाह आजम कौन है? वो अल्लाह है। अमरा अल्लाह तअबुदू इल्ला इय्या, फरमारवाई सारी अल्लाह के लिए, उसने हुक्म दिया है, ये उसका फैसला है। अल्लाह के अलावा किसी और की पूजा हो सकती? हमारी बातों से किसी को दुख हो, अल्लाह की कसम, जब डॉक्टर ऑपरेशन करता है मरीज को तकलीफ होती है, जब इंजेक्शन लगता है सुई अंदर जाने का दर्द तो होता है, लेकिन ठीक होने के बाद उसी डॉक्टर को इंसान दुआएं भी देता है। अल्लाह के लिए ठंडे दिल से इन जुमलों पे सोचिए, जिन लोगों को आज एक अल्लाह के मुकाबले पूजा जा रहा, क्या ये आपकी तरह के इंसान नहीं है? क्या ये रोटी नहीं खाते? क्या इनको पेशाब पखाने की हाजत नहीं होती? क्या ये बीमार नहीं होते? क्या इन्हें भूख नहीं लगती? ये सारे माजरे, ये तो आपकी तरह के मजबूर इंसान है, ये अल्लाह के मुकाबले शरीक कहां से बन बैठे? ये वो दीन है जिसके बारे में अल्लाह कहता है ذلك الدين القيم, ये मजबूत सीधा वो दीन है जो मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें दिया। ولكن اكثر الناس لا يعلمون, लेकिन अक्सरियत लोगों की इस दीन को समझती नहीं है, इस दीन को पहचानती नहीं है। अल्लाह से दुआ है, अल्लाह हमारे गुनाहों को माफ फरमाए, अल्लाह हमारी खताओं को माफ़ फरमाए, अल्लाह हमें ज़िंदा रखे तो ईमान पे रखे, अल्लाह हमें मौत दे तो इस हाल में दे। हम तौहीद को समझने वाले, तौहीद को बयान करने वाले, तौहीद पे अमल करने वाले और राह तौहीद में शहादत की मौत पाके अल्लाह की जन्नतों की तरफ बढ़ने वाले हों। अकुल कौली हादा वस्तगफिरुल्लाह ली वलकुम वलिसाइर मुस्लिमीन फस्तगफिरूहु इन्नहु हुवल गफूरुर रहीम। لا إله إلا الله محمد رسول الله عليه صلاة الله وآله والأحبة